जय हिंद साथियों, आप सभी का विक्टेडा पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो टाइपिंग होने वाली है उसमें आपका मैटर कैसा आएगा। आपको पीछे मैटर भी दिख रहा होगा, अभी हम पूरा डिस्क्राइब करेंगे। मेरे पास एक दो मैटर और है और जो पिछले साल का मैटर भी मेरे पास है वो मैं आपको प्रोवाइड भी कर दूंगा टेलीग्राम पे। ठीक है, टेलीग्राम पे जुड़ जाना। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। इंस्टाग्राम चलाते हो तो इंस्टाग्राम मुझे फॉलो कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। सूरज श्रीवास्तव सर्च करके भी मुझे आप फॉलो कर सकते हो। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप सभी को पता होगा कि टाइपिंग रिटर्न के बाद आपका रिटर्न हो चुका, इससे पहले आप सभी का फिजिकल भी हो चुका। ठीक है, पीएचटी भी हो चुका, रिटर्न भी हो चुका। अब बचा है बाबू आप सभी का टाइपिंग बचा है। तो टाइपिंग जो क्लियर करेगा वो आगे जाएगा। टाइपिंग मैटर करती है। अब टाइपिंग में मैटर कैसा आएगा वो हम सब देख लेते हैं। तो टाइपिंग में सामने जो मैटर दिख रहा है शायद आपको साफ नहीं दिख रहा उतना, पर मैं आप सभी को बता दूं कि टाइपिंग में जो डर होता है सबसे ज्यादा होता है वो होता है आप सभी को स्पेशल कैरेक्टर से। ठीक है, जो आपके स्पेशल कैरेक्टर आते हैं ना उन सभी से डर होता है कि बहुत ज्यादा स्पेशल कैरेक्टर आ गए तो भाई फिर स्पीड कम हो जाएगी। वो स्पेशल कैरेक्टर दबाने के लिए आपको शिफ्ट वगैरह इस्तेमाल करना पड़ता है। ठीक है, तो भाई स्पेशल कैरेक्टर उतने ज्यादा तो नहीं है, मैंने आपको दिखा दूंगा। ज्यादातर आपको नंबर्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, नंबर देखने को मिलेंगे टाइपिंग मैटर में, और साथ ही साथ आपको हो सकता है डैश देखने को मिल जाए, स्लैश देखने को मिल जाए, हाइफन देखने को मिल जाए। इतने देखने को मिल सकते हैं, इससे ज्यादा आपको स्पेशल कैरेक्टर देखने को नहीं मिल सकते। वो भी कहीं कहीं आप सभी को डैश देखने को मिल सकता है। ठीक है, या स्लैश देखने को, इससे ज्यादा कुछ कैरेक्टर नहीं। अब बात करते हैं कैपिटल और स्मॉल लेटर की। इसमें कैपिटल और स्मॉल लेटर उतने ज्यादा नहीं है। कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर में दिक्कत क्या हो जाती है कि शिफ्ट दबाना पड़ता है और टाइम खराब होता है। तो यहाँ पर आप देखो जब सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो कहीं ना कहीं जो चीजें कैपिटल में, मतलब कि कोई सेंटेंस का सब्जेक्ट बन रहा है जिसके बारे में बात कर रहे हैं, तो वो आपका कैपिटल लेटर में। थोड़े बहुत ब्रैकेट भी आप सभी को दिख जाएंगे यहाँ पर। ठीक है, थोड़े नंबर्स दिख जाएंगे 2011। और जो वर्ड्स की क्वांटिटी है, जो वर्ड्स जैसे कि एक जो वर्ड बना हुआ है उसमें कितने लेटर है, तो बहुत बड़ा वर्ड नहीं बना, बहुत ज्यादा देखेंगे। जैसे बांग्लादेश आ गया, बांग्लादेश में 4 और 4 8, 8 10, कुछ ऐसे वर्ड दिखेंगे जिसमें आपके लंबे हैं। उसके साथ आपको छोटे वर्ड भी दिखेंगे, जैसे ऑफ हो गया, एंड हो गया, एंड हो गया, द हो गया, फूड हो गया, डेटा हो गया। देखो अभी ये वीडियो केवल मैटर पे है, अभी इसके बाद एक और वीडियो आएगी जो शाम तक या कल आए शायद। उस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि मैटर में वर्ड कैसे काउंट हो रहे हैं। देखो इसमें आपको पता नहीं हो शायद इसमें, मगर काउंट करने का तरीका दूसरा है, इसमें गलती पकड़ने का दूसरा। और सच बताऊं तो अभी आपको ये भी नहीं पता होगा कि स्पीड कितनी मांगी। देखो सबसे पहले आप सभी को कुछ और भी चीजें बता देता हूँ। आप सभी को यह बता दूं कि इंग्लिश की जो स्पीड मांगी गई है वो मांगी गई है 35 की, और जो आपकी हिंदी की मांगी गई है वो मांगी गई है 30 की। ठीक है, हिंदी की 30 की और इंग्लिश की 35 की। 10 मिनट की टाइपिंग होगी। ठीक है, और इसमें 10% मिस्टेक, जो मिस्टेक होगी वो आप सभी की माफ होगी, माफ करेंगे, मतलब उस पर गलतियों पे नंबर नहीं कटेगा। 10 से ज्यादा गलती होगी तो जितनी गलती होगी उसके हिसाब से नंबर कटेगा आप सभी का। ठीक है, देखो ये जो मैटर है, अभी मैं और मैटर दिखाता हूं। ये जो मैटर आप सभी को दिख रहा होगा, ये मैटर 2014 का है। ठीक है, ये भी मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। 2014 का मैटर है। इस मैटर को पूरा आप देखेंगे, ये मैटर आप देख सकते हैं। इस मैटर में बहुत ज्यादा आपको स्पेशल कैरेक्टर भी नहीं दिख रहे, नंबर्स भी नहीं दिख रहे। मतलब मैं कुल मिला के कहूंगा कि ओवरऑल टाइपिंग उतनी ज्यादा हार्ड नहीं है, हार्ड नहीं है, क्योंकि मैंने जब इसको पढ़ा गलतियां नहीं दिखी। मतलब गलतियां, मतलब कि टाइपिंग में उतनी ज्यादा, मतलब कि लोगों ने गलतियां नहीं की। टोटल इसमें अगर देखा जाए तो इन्होंने गलती जो की है थोड़ा बहुत, कहीं पर कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर में गलती कर दी है, कहीं पर डैश लग गया गलती से, कहीं स्पेस हो गया, इस तरह से गलतियां हुई है। और यहाँ पर टाइपिंग की जो स्पीड है, स्ट्रोक, जो टाइपिंग की अलग वीडियो में बात कर लेंगे, अभी केवल मैटर की बात करते हैं। देखो मैटर देखो बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है, मगर अगर आप डेली 10 मिनट टाइपिंग करो, अगर आप डेली 10 मिनट टाइपिंग करो तो आपको टाइपिंग निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, और साथ ही साथ आपको बता दूं कि अगर अभी आपकी स्पीड 25 की है या 20 की है, 35 की है, तो टाइम है बाबू, कर लो। 40 की स्पीड वाले हैं वो भी ये ना सोचें कि भाई प्रैक्टिस नहीं करनी है, करनी है भाई। 40 की स्पीड तुम्हारे घर पे है, जब वहां जाओगे ना ये स्पीड कहीं ना कहीं घट जाएगी, 35 हो जाएगी, 30 हो जाएगी। भाई वहां की कंडीशंस,
वहाँ का इन्वायरमेंट, पूरा इकोसिस्टम तुम्हें ले डूबेगा, तुम्हारे अंदर माइंड में प्रेशर बनाएगा, टाइपिंग हाथ कांपेंगी, उंगलियां चलेंगी नहीं। जो तुम्हारा कीबोर्ड घर पे तुम प्रैक्टिस करते हो, किसी और कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करोगे, हाथ नहीं चलेगा तुम्हारा। तो टाइपिंग का मैटर मैं आप सभी को पहले क्यों बता रहा हूँ, ताकि आप टाइपिंग स्टार्ट कर दो। मैटर मैं टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, एक बार देखना और उससे रिलेटेड आप मैटर टाइप करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। अब बहुत से बच्चों को सवाल होगा कि सॉफ्टवेयर पे होगी या फिर पेपर देख के करनी पड़ेगी। देखो अभी ये कह पाना मुश्किल है, बिल्कुल। तो पहले तो क्या होता था, पेपर देख के होती थी। अब क्या है कि एजेंसियां आई हैं, टीसीएस आई है, कोई और आई है। इसके हिसाब से देखा जाए तो फिर वो टाइपिंग को ऐसे कराना चाहेंगे ना, जल्दी कराना चाहेंगे। और टाइपिंग में उतने ज़्यादा बच्चे भी नहीं, केवल 3,000 बच्चे हैं। अलग अलग सेंटर पे भी करा देंगे, अपने बीएस अपने यहाँ भी करा देगी, तब भी करा सकती है सेंटर ना। अलग अलग दिन पे बुला ले या एक ही दिन पे सबको करा ले, या फिर हो सकता है टीसीएस का सहारा ले या फिर किसी एजेंसी का सहारा ले, या फिर हो सकता है खुद ही सिस्टम्स अवेलेबल करा के आपसे टाइपिंग करा ले। अभी इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। बाकी मैं कोशिश करूंगा कि न्यूज़ निकाल सकूं कहीं से कि टाइपिंग कैसी होगी, मगर ये मैटर नहीं करता। मुझे लगता है कि आप सभी को कोशिश ये करनी चाहिए कि आप दोनों तरह से टाइपिंग करो, पेपर से भी करो और डायरेक्ट सिस्टम से भी करो। जिस चीज़ की कोई कंफर्मेशन है नहीं, तो हम दोनों चीज़ करते हैं, वही वही समझदारी होगी भाई। मतलब क्या ही कर सकते, आप दोनों तरह से टाइपिंग करो, एक पेपर देख के भी करो और सॉफ्टवेयर पे भी करो। सॉफ्टवेयर कोई भी ले लो, टाइप मास्टर लो, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं दुनिया भर में, मगर मैटर अच्छा रखो। अगर पेपर देख के टाइपिंग कर रहे हो तो भाई मैटर अच्छा रखो, ठीक है। अब बैक स्पेस का बटन हटा देना भाई, बैक स्पेस का जो बटन है तुम्हारे कीबोर्ड में, उसको तो सरासर निकाल दो, ठीक है। तो ये टाइपिंग का मैटर है, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ज्यादा स्पेशल कैरेक्टर नहीं दिख रहे आप सभी को। टाइपिंग की मिस्टेक वगैरह बात बता दिया। टाइपिंग की डेडिकेटेड वीडियो बताऊंगा जिसमें टाइपिंग की डिटेल के बारे में, स्ट्रोक के बारे में, सब कुछ के बारे में उसमें डिस्कस करूंगा, क्योंकि अभी बार बार इसी में मिक्स हो जाएगा, फिर चीजें सही नहीं रहती, ठीक है। तो ये असली का मैटर है, तो मैंने दिखा दिया भाई। अपनी टाइपिंग तुम स्टार्ट कर दो और इस बार भाई लग जाओ। अगर रिटर्न में अच्छे नंबर आ गए ना, कितने भी नंबर है, 70+ नंबर है, 65+ नंबर है, लग जाओ, ठीक है। क्योंकि पेपर में कट ऑफ का भी कोई भरोसा नहीं, मैंने बता ही रखा था पहले। 75+, 70+ वाले लग जाओ टाइपिंग में। जिनका नंबर नहीं भी है वो भी टाइपिंग करा करो, 10-10 मिनट किया करो। क्या क्या बिगड़ रहा है तुम्हारा, पीढ़ी आ जाएगी यार। कुछ पार्ट टाइम काम करने से पार्ट टाइम काम भी कर सकते हो, आजकल बहुत मिल रहा है काम, टाइपिस्ट का भी काम बहुत मिल रहा है। कम से कम अपने लिए फ्यूचर के लिए एक स्किल के तौर पे करो। क्यों सोचते हो कि बस एग्जामिनेशन हॉल में करेंगे, अरे जब एग्जामिनेशन आएगा तो कर ही लेंगे, तब क्या दिक्कत है। अभी 10-10 मिनट किया करो टाइपिंग, स्टूडेंट हो कर लो, क्या दिक्कत आ रही है इसमें, ठीक है भाई। तो यही सब है भाई कि बीएसएफ की टाइपिंग के लिए आप लग जाओ बस। अब तो भाई अब टाइपिंग ही मैटर है। रिटर्न रिटर्न हमने बहुत कर लिया, सीख ले, फटाफट के बारे में बात भी बहुत कर ली। अब टाइपिंग के बारे में हम बात करेंगे, जो नेक्स्ट स्टेज है हमारा, ठीक है। मेडिकल के बारे में भी बता दूंगा आप सभी को, कि बच्चों को बहुत सारे मेडिकल में भी डाउट है, उनको उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और टाइपिंग में और डीपली डिस्कस करेंगे कि हम और टाइपिंग को कैसे क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। आप चैनल साथ बने ना, मैटर टेलीग्राम पर मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।